Hello friends, I'm Himanshu Kapoor. The topic today we are going to discuss is ratio and proportion. So first of all, what is ratio? Ratio is the comparison between two or more similar things. Suppose if we have two numbers like A or B, so the ratio of A to B or A divided by B is denoted as A ratio B. For example, 3:7. Here the term 3 will represent antecedent and 7 will represent consequent. हमने क्या बोला, हमारा जो रेशियो है, रेशियो क्या है, रेशियो जो है कंपैरिजन है दो और दो से ज़्यादा सिमिलर चीज़ों के बीच में. अगर हमें रेशियो है, अगर हमारे पास दो नंबर हैं ए और बी, तो रेशियो को कैसे डिनोट करते हैं हम, ए रेशियो बी. अब जो फर्स्ट टर्म होती है रेशियो के अंदर उसको हम बोलते हैं एंटीसीडेंट, और जो सेकेंड टर्म होती है उसको क्या बोलते हैं, कॉन्जिक्वेंट बोलते हैं. अब क्या होता है, रेशियो विल ऑलवेज रिमेन सेम व्हेन बोथ ऑफ इट्स टर्म इज मल्टीप्लाइड बाय सेम नंबर और डिवाइड बाय सेम नंबर. Now we will discuss the type of ratios. So what is duplicate ratio? Duplicate ratio is the ratio of the squares of the number. Suppose if we have 3 by 4, then the square of 3 by 4 must be equal to 9 by 16. This is a duplicate ratio of 3 by 4. So duplicate ratio kya hai? जो दो नंबर्स के स्क्वायर का जो रेशियो है उसको क्या बोलते हैं, डुप्लीकेट रेशियो. हमने एग्जांपल लिया 3 by 4, 3 का स्क्वायर कितना होगा 9 और 4 का स्क्वायर कितना होगा 16. तो जो है 9 by 16 जो है हमारा क्या है, डुप्लीकेट रेशियो है किसका, 3 by 4 का. अगर अब हमसे ये पूछा जाए सब डुप्लीकेट रेशियो क्या है, सब डुप्लीकेट रेशियो, व्हाट इज सब डुप्लीकेट रेशियो, द स्क्वायर, द रेशियो ऑफ द स्क्वायर रूट ऑफ द नंबर, दैट इज नोन एज सब डुप्लीकेट रेशियो. सपोज इफ वी हैव ए नंबर 9 by 16, the square root of these number is known as subduplicate ratio. So subduplicate ratio क्या है, अगर हमारे दो number का ratio है उनका अगर हमने square root ले लिया तो जो हमें number मिलेगा वो क्या होगा, subduplicate ratio है. अब हम बात करते हैं triplicate ratio. Triplicate ratio क्या होता है, suppose if we have number 3 by 4, then the ratio of the cubes of these number is known as triplicate ratio. Now again, what is subtriplicate ratio? Subtriplicate ratio is the ratio of the cube root of the number. Suppose if we have number 27 by 64, so what is the subtriplicate ratio of 27 by 64? Taking the cube root, we have 3 by 4. This is the subtriplicate ratio of 27 by 64. Now what is inverse ratio? Suppose if we have number 3 by 4, that means 4 by 3 is the inverse ratio of 3 by 4. Now the last one is compound ratio. So what is compound ratio? The product of the antecedent to the product of the consequent is known as compound ratio. Suppose if we have A ratio B ratio C ratio D. Now what is compound ratio? Compound ratio is A into C over B into D. This is known as compound ratio. Now we will talk about proportion. So what is proportion? The equality between the ratios is known as proportion. Suppose if we have A by B is equal to C by D. हमने क्या बोला, proportion क्या है, जो दो ratios के बीच में equality है उसको क्या बोलते हैं, हम proportion बोलते हैं. If A by B is equal to C by D, that means we can say A ratio B as C ratio D are in proportion. For example, if we have 1 by 2, that must be equal to 3 by 6. That means 1, 2, 3 and 6 are in proportion. Now we will discuss some important formulae. Suppose if A ratio B as C ratio D are in proportion, then B and C are known as means and A and D are known as extremes. अगर A, B, C, D जो है proportion के अंदर हैं तो B और C को बोलते हैं means और A और D को बोलते हैं extreme. और ये और क्या होगा, जो product होगा हमेशा means का, that must be equal to product of
एक्सट्रीम्स, और यू कैन से बी सी, बी इंटू सी मस्ट बी इक्वल टू ए इंटू डी. अगर ए बी सी डी प्रोपोर्शंस के अंदर हैं तो हमारा जो प्रोडक्ट है मीन्स का, जो प्रोडक्ट है मीन्स का वो इक्वल होगा प्रोडक्ट जो है हमारे एक्सट्रीम्स का. और यू कैन से बी इंटू सी मस्ट बी इक्वल टू ए इंटू डी. नाउ द नेक्स्ट टर्म इज फोर्थ प्रोपोर्शन. हाउ वी फाइंड द फोर्थ प्रोपोर्शन? ए रेशियो बी एज सी रेशियो एक्स. और यू कैन से एक्स इज द फोर्थ प्रोपोर्शन ऑफ ए बी सी इफ एक्स ए बाई बी इक्वल टू सी बाई एक्स. और यू कैन से एक्स इज इक्वल टू बी इंटू सी बाई ए. रिमेंबर दिस फॉर्मूला, दिस विल हेल्प यू टू फाइंड द फोर्थ प्रोपोर्शन. हमने क्या किया, हमें बताया गया है एक्स जो है ए बी सी का फोर्थ प्रोपोर्शन कब होगा, जब ए बाई बी जो है इक्वल होगा सी बाई एक्स के. और यहाँ से हम एक्स को फाइंड आउट कर सकते हैं बी इंटू सी बाई ए. हमें अगर क्वेश्चन में क्या दिया होगा, हमें क्वेश्चन में तीन टर्म दी होंगी ए बी सी, सपोज इट मे बी वन टू और थ्री. लेट अस एक्सप्लेन विद द हेल्प ऑफ एग्जाम्पल. सपोज वी हैव थ्री फोर एंड सिक्स एंड वी हैव टू फाइंड द फोर्थ प्रोपोर्शन. सो फोर्थ प्रोपोर्शन कैन बी फाइंड आउट बाय सपोज 3 by 4 is equal to x 6 by x. So x can be find out by 6 into 4 upon 3. That means x must be equal to 8. Now the next term is third proportion. This x is called third proportion of a and b if a by b is equal to b by x. Or you can say x is equal to b square by a. Suppose we have 2 into 4, right? And we have to find the third proportion of 2 into 4. So how we will find the third proportion of 2 into 4? That means x must be equal to 4 into 4 over 2. That is equal to 8. Now the last term is mean proportion. Here x is called the mean proportion of a and b when x is equal to under root a b, or you can say the second proportion. Agar hume बोला गया है कि 4 और 64 का हमें मीन प्रोपोर्शन फाइंड आउट करना है, तो हम डायरेक्टली कैसे फाइंड आउट करेंगे? इन दोनों नंबर्स को मल्टीप्लाई करेंगे, उनका स्क्वायर रूट लेंगे, तो हमारा क्या निकल आ जाएगा, हम क्या निकाल सकते हैं, उससे क्या फाइंड आउट कर सकते हैं मीन प्रोपोर्शन को, दैट मस्ट बी इक्वल टू 16. नाउ वी विल स्टार्ट from some basic questions. We have a ratio b, that is 3 ratio 4, b ratio c, that is 5 ratio 2, and we have to find a ratio b ratio c. So there are many ways to find this ratio. A ratio b is 3 ratio 4 and b ratio c is 5 ratio 2. First of all, multiply this 3 with 5 or multiply this 5 with 4 and multiply this 4 with 2. When we multiply 3 with 5 we get 15, when 5 with 4 we get 20, and 4 with 2 we get 8. One more way to find this ratio, that is the easiest one. First of all, write A ratio B ratio C. In the first row just write ratio of AB, that is 3 ratio 4. In the second row write ratio of B ratio C, that is 5 ratio 2. Now in the first row the space of C is blank. To fill this space, take the value from one of its sides, that is 4, and place below C. And in the second row the space of A is blank. To fill this space, take the value from one of its sides, that is 5. Now what we have to do, we have to multiply these numbers vertically, that is 15, 4 into 5 that is 20, and 4 into 2 and 8. Here we get the ratio of A, B, C, that is 15 ratio 20 ratio 8. हमने क्या किया, हमें क्वेश्चन में A ratio B दिया हुआ है और B ratio C दिया हुआ है, हमें फाइंड आउट करना A ratio B ratio C. हमने क्या किया,
सबसे पहला मेथड तो ये है कि ए रेशियो बी को एज इट इज लिख दिया और बी रेशियो सी को लिख दिया हमने। और अब हमने क्या किया, इस 3 को मल्टीप्लाई किया 5 से तो हमें क्या मिल गया 15, इस 5 को मल्टीप्लाई किया 4 से तो हमें क्या मिल गया 20, इस 2 को मल्टीप्लाई किया 4 से हमें क्या मिल गया 8। ये जो है एक रिवर्स एन बन रहा है। और जो सबसे इजी मेथड है रेशियो को सॉल्व करने के लिए, आप क्या करो, ए और बी का जो रेशियो गिवन है उसको एज इट इज लिख दो और सेकंड रो में हम लिखेंगे रेशियो जो बी और सी का गिवन है। अब जो फर्स्ट रो के अंदर क्या है, जो स्पेस है जो सी का ब्लैंक है, तो इस स्पेस को फिल करने के लिए क्या करेंगे हम, जो सी के साइड में जो डिजिट है उसको एज इट इज सी के नीचे लिख देंगे। और ऐसे ही सेकंड रो के अंदर क्या है, हमारा जो स्पेस है ए का वो ब्लैंक है, इसको फिल करने के लिए क्या करेंगे, जो साइड से जो डिजिट है उसको एज इट इज लिख देंगे और मल्टीप्लाई कर देंगे वर्टिकली 3 × 5 दैट इज 15, 4 × 5 दैट इज 20 एंड 4 × 2 दैट इज 8। दिस इज द रेशियो ऑफ ए बी सी। वन मोर क्वेश्चन ऑफ दिस टाइप, वी हैव ए रेशियो बी, फर्स्ट ऑफ ऑल राइट ए रेशियो बी रेशियो सी रेशियो डी। इन द फर्स्ट रो जस्ट राइट ए रेशियो बी दैट इज 1:2, इन द सेकेंड रो जस्ट राइट बी रेशियो सी दैट इज 3:1, इन द थर्ड रो राइट सी रेशियो डी दैट इज 2:5। अब सिमिलर मैनर में हमें क्या करना है, जैसे हमने यहाँ पे स्पेस फिल किया था सी का और ए का, और यहाँ पे ऐसे ही हमें सी और डी का स्पेस फिल करना है, तो जो साइड में डिजिट है उससे हम इस स्पेस को फिल कर देंगे। और वर्टिकली मल्टीप्लाई करेंगे इट कैन बी फर्दर सॉल्व लाइक 3:6:2:5। This is the ratio of A, B, C, D. Now the next question is 3A is equal to 4B equal to 5C. We have to find A ratio, B ratio, C. First of all, write 3A equal to 4B equal to 5C. Take it equal to a variable K. Now 3A must be equal to K. Here we get the value of A that is equal to K by 3. Similarly, 4b equal to k, that means k b must be equal to k by 4. Similarly, for c, now we have the ratio of a ratio b ratio c that is equal to k by 3 ratio k by 4 ratio k by 5. Now take the LCM of these numbers. Here we get 60, divide the 60 by 3. We get a ratio b ratio c that is 20k, 15k. और 12 के, और यू कैन से 20:15:12। हमने क्या किया, हमने इसको एक वेरिएबल के इक्वल मान लिया, यहाँ से हमने ए की वैल्यू फाइंड आउट करी, यहाँ से बी की वैल्यू फाइंड आउट करी, यहाँ से हमने सी की वैल्यू फाइंड आउट करी। और अब हमने क्या किया, इन तीनों नंबर का एलसीएम ले लिया, एलसीएम से अब इसको डिवाइड करेंगे तो यहाँ पे 20K मिलेगा, 15K मिलेगा और 12K मिलेगा। अब K जो है कॉमन है वो कैंसिल आउट हो जाएगा, तो हमारे पास जो फाइनल रेशियो आएगा ए बी सी का वो 20:15:12 आएगा। और अगर आप इसे डायरेक्ट टाइम को सेव करने के लिए आप डायरेक्ट यहाँ से भी सॉल्व कर सकते हो, इन तीनों नंबर्स का एलसीएम ले लो 60 और डिवाइड कर दो इस 60 को 3 से, तो जो वैल्यू मिलेगी वो हमें ए की वैल्यू मिलेगी, ऐसे ही बी की कितनी मिलेगी 15 और सिमिलरली फॉर सी दिस इज 12। ये वही रेशियो है जो हमने यहाँ पे फाइंड आउट किया है। तो नेक्स्ट क्वेश्चन इज डिवाइड 500 इन द रेशियो 3:2। हमें क्या करना है, हमें 500 को डिवाइड करना है 3:2 में। सो 500 × 3 / 5, ऐड दिस वैल्यूज मल्टीप्लाई बाय 3। हेयर वी गेट द फर्स्ट नंबर इज इक्वल टू 300 एंड द सेकेंड वन इज 500 × 2/5 That is equal to 200। जब हम इन वैल्यूज को ऐड करेंगे तो हमें 500 मिलेगा। हमने क्या किया, हमें बोला गया था कि 500 को डिवाइड करना है 3:2 के अंदर। हमने मान लिया एक नंबर है 2 नंबर है वो रेशो के अंदर है 3:2, तो जो पहला नंबर है उसे कितना मिलेगा आउट ऑफ 500 × 3/5 वी गेट 300 एंड 500 × 2/5 हेयर वी गेट 200। इन दोनों को ऐड करेंगे तो हमें 500 मिलेगा। Now the next question is sum of three numbers is 660. The ratio of first two number is 3:2 and the third number is half of second number. Find second number. हमें बोल रखा है जो पहले जो first two numbers का ratio है
वो कितना है, 3:2 है। और ये बोला गया है हमें स्टेटमेंट के अंदर जो थर्ड नंबर है ना वो हाफ है सेकंड नंबर का। अगर जो सेकंड नंबर है अगर वो 2 है तो फर्स्ट नंबर क्या होगा हमारा, 1 होगा। और यू कैन से दिस नंबर आर इन द रेशियो 3x 2x और 1x एंड द सम ऑफ दिस थ्री नंबर इज 3x + 2x + 1x = 660। दैट मीन्स 6x = 660 और x = 110। और अब हमें क्या फाइंड आउट करना है, हमें फाइंड आउट करना है सेकंड नंबर। तो सेकंड नंबर इज 2x, सो मल्टीप्लाई 1110 × 2, हेयर वी गेट 220। दिस इज द सेकंड नंबर। और यू कैन डायरेक्टली राइट दिस 6 यूनिट 3 + 2 + 1 रिप्रेजेंट 660 एंड 1 यूनिट विल रिप्रेजेंट 110 एंड दिस 2 यूनिट विल रिप्रेजेंट 220। दिस इज द सेकंड नंबर। हमने क्या किया, हमें बोला गया है क्वेश्चन के अंदर तीन नंबर हैं, फर्स्ट 2 नंबर का रेशियो कितना है 3:2। और ये बोला गया जो थर्ड नंबर है ना वो हाफ है सेकंड नंबर के। अगर जो सेकंड नंबर है अगर वो हमारा 2 है तो थर्ड नंबर कितना हो गया हमारा 1 होगा। अब हमें बोला गया है कि जो तीनों नंबर का सम है वो कितना है 660 है। तीनों नंबर को हमने ऐड कर दिया तो x की वैल्यू कितनी मिल गई हमें 110। और 110 हमसे पूछा क्या गया, सेकंड नंबर बताना, सेकंड नंबर क्या है हमारा 2x है। अब 2 को मल्टीप्लाई कर दिया 110 से तो हमें क्या मिल गया सेकंड नंबर, दैट इज 220। और आप डायरेक्टली भी यहाँ से कर सकते हो कि जो तीन नंबर है वो रेशियो के अंदर है 3:2:1, तीनों को ऐड कर दिया, ये 6 यूनिट जो है रिप्रेजेंट करेगा 660 को और 1 यूनिट रिप्रेजेंट करेगा 110 को और जो 2 यूनिट्स है वो रिप्रेजेंट करेगा कितने को, 220 को। नेक्स्ट क्वेश्चन इज 2 नंबर्स आर इन रेशियो 1:1/2 2:2:3। इफ ईच नंबर इज इंक्रीज बाई 15 देन द रेशियो बिकम 1:2/3 2:1/2 कैलकुलेट द लार्जेस्ट नंबर। हमें क्या दिया हुआ है क्वेश्चन के अंदर कि दो नंबर हैं रेशियो के अंदर और हर एक नंबर को जो है 15 से बढ़ाया जाए तो रेशियो कितना हो जाता है 1:2/3 2:1/2। तो पहले रेशियो कितना था, सपोज वी हैव टू नंबर 1 एंड 2। फर्स्ट ऑफ ऑल सॉल्व दिस, हेयर वी गेट, अब दो नंबर्स का रेशियो है तो डायरेक्टली क्या कर देंगे हम, क्रॉस मल्टीप्लाई कर देंगे। अदरवाइज आप इसे एलसीएम लेकर भी सॉल्व कर सकते हो। 3:9:16 एंड आफ्टर एडिंग 15 टू ईच नंबर वी गेट द रेशियो दैट इज 2 or 3। नाउ व्हाट द क्वेश्चन सेज, सपोज वी हैव नंबर 9x and 16x। If 15 is added to both the numbers, then the ratio become 2:3. And after solving, we get x = 3. This is one of the methods to solve this question. And the another one is, numbers are 19 and 16। जो है हमारे जो नंबर थे 9:16 रेशियो था नंबर्स का, जब हमने 15 ऐड कर दिया तो हमारा रेशियो कितना बन गया 2:3। सो व्हाट यू हैव टू डू, दिस इज अ शॉर्ट ट्रिक, यू हैव टू टेक द डिफरेंस बिटवीन 9 and 16 दैट इज 7 एंड यू हैव टू टेक द डिफरेंस बिटवीन 2 and 3 दैट इज 1। नाउ व्हाट यू हैव टू डू, मल्टीप्लाई दिस 1 विद द अपर रेशियोज and multiply this 7 with the lower ratios, here we get 14:21. Now subtract 21 - 16, here we get 5, 14 - 9, here we get 5. This difference should always be same and this 5 will represent 15 and 1 unit will represent 3. Now the largest number will be 16 × 3, that is 48. And here we have larger number 16 × 3, that is = 48. हमने क्या किया, हमें जो रेशियो गिवन है दो नंबर्स का 9:16 है, यहाँ हमने सॉल्व किया था कितना आया था रेशियो 9:16 है, और जो दूसरा रेशियो था जब हमने 15 ऐड कर दिया वो कितना आया था 2:3 आया था। अब हमने क्या किया, 9 और जो 16 के बीच में डिफरेंस है वो कितना है हमारा 7 और जो 2 और 3 में डिफरेंस है वो कितना है हमारा 1। अब ये जो डिफरेंस है लोअर रेशियो का
उसको मल्टीप्लाई कर देंगे अपर रेशियो से. हेयर हमने क्या किया, हमें 1 को मल्टीप्लाई किया 9 से, हेयर वी गेट 9 एंड हेयर वी गेट 16. अब जो डिफरेंस है अपर रेशियो का, उसको क्या मल्टीप्लाई करेंगे 2:3 से जो लोअर रेशियो है, तो हमें यहाँ पे क्या मिल गया 14 एंड 21. अब जो है इस 21 में से 16 को घटाएंगे और 14 में से क्या कहते हैं हम 9 को माइनस करेंगे, तो हमें क्या मिलेगा, जो डिफरेंस है दोनों साइड में दोनों रेशियोज का डिफरेंस कितना आ रहा है, सेम, दैट इज 5. और ये जो 5 है ये हमारा रिप्रेजेंट करेगा जिस नंबर से हमने इसे इंक्रीज किया है, ये जिस नंबर से हमने इसको डिक्रीज किया है. तो 5 यूनिट जो है रिप्रेजेंट कर रहे हैं 15 को, तो 1 यूनिट रिप्रेजेंट करेगा किसको, 3 को. और हमसे पूछा है कि लार्जेस्ट नंबर क्या था, जो स्टार्टिंग रेशियो है वो कितना है 9 और 16, तो लार्जेस्ट नंबर क्या होगा 16, 16 को मल्टीप्लाई करेंगे 3 से और हमें आंसर मिलेगा 48. और डायरेक्टली आप करना चाहो तो ये भी सॉल्व कर सकते हो, 9 हमने नंबर्स मान लिए 9x और 16x, अगर हम दोनों नंबर के अंदर 15 ऐड करते हैं तो हमें रेशियो कितना मिलता है 2/3. इसको सॉल्व करेंगे तो हमें x की वैल्यू मिलती है 3 और लार्जेस्ट नंबर कितना है हमारा 16x, 16 × 3, हियर वी गेट 48. Now next question is, two numbers are in ratio 4:1. If each number is decreased by 15, then their ratio will be 7:1. Calculate smaller number. ये question भी same है last question की तरह. सबसे पहले हम इसको tricky approach से solve करेंगे. दो number हैं, number 1 और number 2, they are in the ratio 4:1. And if each number is decreased by 15, अगर हर एक number को 15 से decrease किया जाए तो हमें ratio कितना मिलता है, 7:1. तो अब हम क्या करेंगे, 4 और 1 के बीच का डिफरेंस कितना है 3 और 7 और 1 के बीच का डिफरेंस कितना है 6. जो अपर रेशियो का डिफरेंस है उसको मल्टीप्लाई करेंगे लोअर रेशियो से और जो लोअर रेशियो का डिफरेंस है उसको मल्टीप्लाई करेंगे अपर रेशियो से. हेयर वी गेट 6 × 4, दैट इज 24, 6 × 1, दैट इज 6 एंड 3 × 7, हेयर वी गेट 21 एंड 3 × 1, हेयर वी गेट 3. नाउ 6 − 3, दैट इज 3, 24 − 3, दिस डिफरेंस शुड बी सेम. Now this 3 will represent 15 and 1 unit will represent 3 and we have to find the smallest number. Now the smallest number is 6. Sorry, this 3 unit will represent 15 and 1 unit will represent 5. Now the smallest number is 6, multiply this 6 by 5, we get 30. Always remember, हमें जो multiply करना है इस ratio वाले number से multiply करना है, हमें ऊपर वाले रेशियो से मल्टीप्लाई नहीं करना. हम जो हमारा रेशियो आया डिफरेंस से मल्टीप्लाई करने के बाद, ये नंबर 1 होगा और ये नंबर 2 होगा, हमें इस 5 को इस ये स्मॉलेस्ट 1 पूछा है तो 6 से मल्टीप्लाई करेंगे, लार्जेस्ट 1 पूछेंगे तो 24 से मल्टीप्लाई करेंगे. हमें इस नंबर से इनको मल्टीप्लाई करना है, ना कि हमें 4:1 से मल्टीप्लाई करना है. अब इस क्वेश्चन को आप ऐसे भी देख सकते हो, सपोज द नंबर आर इन द रेशियो 4x × 4x = 1x. So when each number is subtracted by 15, we get the ratio, that is 7:1. By solving this, here we get x is equal to 30. और 1x कितना है हमारा, 30. Now the next question is, income ratio of A and B is 9:4. While their expenditure are in ratio 7:3, if each saves ₹1800, calculate A's income. हमें क्या बोला गया है कि जो इनकम रेशियो है ए और बी का 9:4 है और जिनका एक्सपेंडिचर है वो 7:3 है. हमें बताना है कि ए और बी दोनों 1800 रुपए सेव करते हैं, हमें ए की इनकम बतानी है. तो पहले हम इसे ट्रिकी कॉन्सेप्ट से देखेंगे या आप डिटेल्ड मेथड भी कर सकते हैं. सपोज द रेशियो ऑफ ए एंड बी इज 9:4 and if we subtract the saving of each from this 9x and 4x, we get the expenditure ratio, that is 7:3. 9x − 1800 over 4x − 1800, here we get the ratio of expenditure, that is 7:3. After solving it, we get x is equal to 7200. And what we have to find, we have to find A's income, and A's income is 9x. So 9 × 7200, here we get the income of A, is that is 64800 rupees. और अब आप इसको ट्रिकी मेथड से देख सकते हो. ट्रिकी अप्रोच तभी लग सकती है इस क्वेश्चन के अंदर इफ वी हैव सेविंग ऑफ ए एंड बी इक्वल. सपोज द रेशियो ऑफ ए एंड बी इज गिवन 9:4 एंड देयर एक्सपेंडिचर इज 7:3. Apply the same concept
take their difference, that is 5, take their difference, that is 4. Multiply this difference with the lower ratio, multiply this difference with the upper ratio, here we get 36:16, here we get 35:15, and subtract, here we get 1. This 1 will represent 1800, and we have to find the income of A. Multiply this 1800 with 36, here we get the value of A, that is 64800 rupees. हमने क्या किया कि जो A और B का जो है income ratio कितना है 9:4, उनका expenditure ratio कितना है 7:3. हमने दोनों ratios का difference लिया और difference को lower और upper ratio से cross multiply कर दिया. तो हम उसके बाद फिर हमने इनका difference लिया. ये जो difference है हमारा किसको show करता है 1800 को, जो कि उनकी saving है. अब हमें A की income निकालनी है. तो A इसको multiply, ये है हमारा A और ये है हमारा B. जब हमने मल्टीप्लाई कर दिया, अब इस 1800 को जो हमें रेशियो बाद में मिला है, जो डिफरेंस से मल्टीप्लाई करने के बाद जो रेशियो मिला है उससे मल्टीप्लाई कर देंगे, तो हमारा ए का जो आ जाएंगे इनकम कितनी आ जाएगी 64800 रुपीस. और इसमें इस ट्रिकी अप्रोच को आप तभी लगा सकते हो जब दोनों का सेविंग इक्वल है. अगर दोनों का सेविंग इक्वल नहीं है, सपोज द सेविंग ऑफ ए इज 1800 एंड द सेविंग ऑफ बी इज 1200, देन वी हैव टू अप्लाई दिस अप्रोच.